जिस पेड़ पर यह तोता अपने बच्चों के साथ रहता था, आज उसी पेड़ पर मौत की परछाई मंडरा रही है। जंगल की यह नरम सुबह किसी नए अध्याय की तरह खुल रही थी। एक माँ तोता अपने छोटे छोटे बच्चों को दाना खिलाकर दिन की शुरुआत कर रही थी। सब कुछ शांत, सब कुछ सुरक्षित, लेकिन सिर्फ ऊपर से। अचानक झाड़ियों में सर्र की एक धीमी आवाज। बच्चे सहमकर माँ के पंखों में छिप जाते हैं। माँ तोता समझ गई थी, जंगल की हवा में आज कुछ ठीक नहीं है। जिस शाखा पर वो बैठी है, उसी शाखा को नीचे से कोई चुपचाप काट रहा है। नीचे एक शिकारी, हाथ में रस्सी और एक पुराना जाल। उसके हर कदम में खामोशी का जहर भरा हुआ था। माँ तोता बेचैनी से बार बार चारों तरफ देखने लगती है। माँ की छठी इंद्रिय लगातार खतरे की तरफ इशारा कर रही थी। सूरज डूबा और जंगल काला हो गया। अंधेरा हमेशा डर नहीं लाता, कभी कभी वो हमला भी लेकर आता है। नीचे से जाल खींचने की हल्की आवाज, माँ का दिल तेजी से धड़कने लगा। शिकारी जाल ऊपर खींचने वाला था। तभी माँ तोता ने एक पल में फैसला कर लिया। उसने बच्चों को चोंच से धक्का दिया और पहली बार उन छोटे पंखों ने हवा को छुआ। डर के साथ उड़ने की कोशिश की। जाल तेजी से ऊपर आया, लेकिन माँ तोता उससे भी तेज निकली। बच्चों को बचाते बचाते उसने खुद को खतरे के सामने डाल दिया। जाल खाली बंद हुआ और शिकारी की आंखों में गुस्सा भर गया। लेकिन माँ और बच्चे दूर एक सुरक्षित शाख पर उतर चुके थे। जंगल में रहना रोज की लड़ाई है, पर उस रात यह साबित हो गया, माँ की हिम्मत किसी भी शिकारी से ज्यादा ताकतवर होती है।